अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। मैं हूँ फ़ीफ़ा, आप देख रहे हैं फ़ीफ़ा कुक टू ईट। तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, जैसे कि सर्दियाँ आ चुकी हैं, बहुत से लोगों को शिकायत है नज़ला ज़ुकाम, खांसी, गला ख़राब, चेस्ट इन्फेक्शन। इन सभी का एक इलाज और परफेक्ट इलाज है। ध्यान से देखिएगा और सुनिएगा। सबसे पहले हम लेंगे, ये हमारे पास अदरक है, लहसुन है। उसके बाद ये हमारे पास हनी है, मीन्स के शहद। उसके बाद हम लेंगे एक प्यारा सा पैन, उसमें हम 1 गिलास पानी का ऐड करेंगे। उसके बाद हमने इसमें लहसुन अदरक ऐड कर दिया है। लहसुन एंटीबैक्टीरियल होता है, मतलब कि वायरल इन्फेक्शन जरासीमों से आपको बचाता है, अंदर से आपको स्ट्रॉन्ग करता है। अगली चीज़ अदरक जो हमने ऐड की है, अदरक आपके सांस के इन्फेक्शन को ठीक करता है, ये आपको खांसी से बचाता है। अगर आप ये सब यूज़ करें तो आपको मेडिसिन की बिल्कुल भी ज़रूरत ना पड़े। अगली चीज़ हमने ऐड की है हल्दी। हल्दी क्या करती है, बुज़ुर्गों को खासकर जोड़ों के दर्द, पट्ठों की दर्द की प्रॉब्लम होती है, तो इसमें हल्दी बहुत ही शानदार काम करती है। आपको सर्दियों में इसका इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। ये चीज़ें सर्दियों में हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होती हैं। आपको इनका इस्तेमाल सर्दियों में करते रहना चाहिए। उसके बाद हमारे पास ये टी है। टी हमने 1 टीस्पून ऐड करनी है। हमने इसमें 1 टीस्पून ऐड कर दिया। मीडियम टू लो फ्लेम पे हमने इसको पकाना है। ये हमारे जिस्म क़ुव्वत मुदाफ़त को बढ़ाते हैं। आपको इस काढ़े का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। 2 से 3 मिनट लगते हैं इसको बनने में। आप मेरी वीडियो पूरी देखिएगा, ये आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होगी। जी, तो हमारा कहवा बिल्कुल रेडी है। हमने इसको छान लेना है। उसके बाद ये देखें आप, हमारा कहवा बिल्कुल रेडी है। हमने इसमें हनी 2 टीस्पून ऐड कर देना है। इसमें नींबू का इस्तेमाल भी होता है। मेरे पास नींबू नहीं था, इसलिए आप लोग नींबू का इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा। लेमन भी हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, इसलिए मैंने इस हनी के 2 टीस्पून हनी इसमें ऐड कर दिया है। आप देख सकते हैं इसका कलर ही बहुत ही मज़े का बना है और सर्दियों में ये हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होता है। आपको मेरी नई रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल की घंटी बजाना मत भूलिएगा। ये आप लोगों का हमारे लिए प्यार होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ और इसे घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा।